दिल्ली में संसद का विंटर सेशन शुरू होने पर प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने जम्मू कश्मीर के रियासत का दर्जा बहाल किए जाने की मांग को लेकर श्रीनगर में रैली निकाली। पार्टी मुख्यालय श्रीनगर के बाहर रैली में सूबे के सदर तारिक हमीद कर्रा समेत कारकुन शामिल हुए। बैनर लहराते हुए कारकुनान ने नारेबाजी करते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर के रियासत का दर्जा बहाल किया जाना चाहिए, इसमें देरी नहीं होनी चाहिए, हमारे हुकूक महफूज किए जाए। कर्रा ने प्रधानमंत्री से गुहार लगाया कि वह जम्मू कश्मीर के रियासत का दर्जा बहाल करने के अपने वादे को पूरा करें।